Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. न्यू हॉलैंड 3602 50 हॉर्स पावर कटर पर चल रहा है। पचास हॉर्स पावर कुछ 14 के टायर 14 नॉट 28 के। देखते हैं आरपीएम तोड़ रहा है कुछ या नहीं। कोई फर्क नहीं है आरपीएम पे, 1400 आरपीएम पे चल रहा। हल्का सा भी फर्क नहीं है। 50 हॉर्स पावर ट्रैक्टर है। आवाज़ सुनो, कोई फर्क नहीं। सरसों निकल रही है। काली सरसों हाँ जी। न्यू हॉलैंड 3602 तेल का खर्चा क्या है जी इसका? 3.5 लीटर इस पे कटर पे और जुताई उताई पे ज़्यादा। हवा देखिए क्या जानदार है। 3 लीटर पी रहा है घंटे का कटर पे। जुताई पे और थोड़ा ज़्यादा। 50 हॉर्स पावर का बड़ा ट्रैक्टर है। पावर स्टीयरिंग। सरसों निकल रही है।